हेलो डियर कीड्स इस वीडियो में बच्चों हम एक प्यारी सी पोयम पढ़ेंगे स्माइल आप सबको पता है जब हम चेहरे पर स्माइल रखते हैं एक मुस्क्राहट रखते हैं तो वो कितनी अच्छी लगती है तो यहां पर पोयम में हमें स्माइल की ब्यूटी के बारे में बताया है कि स्माइल कितनी प्रिशियस चीज है कितनी प्यारी चीज है और स्माइल से हम कैसे सारे में खुशी फैला सकते हैं और स्माइल बहुत आसानी से एक दूसरे में फैल जाती है जब हम किसी की तरफ देख बताया गया है कि smile कितनी precious चीज है और हम किस तरह से smile से सारे में खुशी का बातवरन हम फैला सकते हैं तो अब हम poem पढ़ना start करते हैं A smile is quite a funny thing, it wrinkles up your face and when it's gone, you will never find its secret hiding place But far more wonderful it is to see what smiles can do, you smile at one, he smiles at you जब आप किसी की तरफ smile करते हैं तो भूभी आपकी तरफ smile करता है And so one smile makes two, तो इस तरह से इस poem में हमने क्या पढ़ा, अब हम starting से explain करते हैं A smile is quite a funny thing, मतलब यहाँ पर poet बोल रहा है कि जो smile है वो कितनी funny thing है, funny मतलब कितनी प्यारी चीज है, कितनी मजाक्या चीज है क्यों है funny thing, अब हम अगली line में समझते है It wrinkles up your face, wrinkles मतलब wrinkles होता है बच्चों जब हमारी skin में एक दरार टाइप से आजाती है जैसे आपके दादा दाजी जी को आपने देखा है उनकी skin थोड़ी सी shrink होती है, शिकड़ी होती है उसको हम बोलते है wrinkles, मतलब skin में एक lines आ जाती है बच्चों की skin ऐसी नहीं होती है, बच्चों की soft skin होती है तो wrinkles up your face, जब हम smile करते हैं तो हमारा face के जो cheeks होते हैं, यह उपर की तरफ उठ जाते हैं और हमारी आखे भी छोटी-छोटी हो जाती है तो यह बता रहे हैं कि smile और हमारा चेहरा कैसे हो जाता है फणी हो जाता है, तो यह बता रहे है in lines में कि smile कितनी फणी चीज है कि यह हमारे face को जब हम smile करते हैं तो हमारा जो चेहरा है वो उपर की तरफ उठ जाता है, wrinkle हो जाता है, selवर पर जाती है, line पर जाती है and when it's gone, you will never find its secret hiding place और जब हम हमारे चेहरे पर मुस्कान नहीं होती है, जब हम smile नहीं करते हैं तो हमारी smile कहा जाती है, किसी को पता है, किसी को नहीं पता होता जब हम मुस्करा रहे होते हैं, जब हम smile कर रहे होते हैं, तो यह हमारे face पर होती है हम सब को पता चलता है, कि हम smile कर रहे हैं लेकिन जब हम smile नहीं कर रहे होते हैं, तब ये किस जगा होती है, ये किसी को नहीं पता होता, no one can find it, ये अपनी किसी secret जगा पर छुप जाती है, secret मतलब क्या होता है बच्चो, जिसके बारे में किसी को नहीं पता होता, वो छुपने की जगा, hiding place मतलब छुपने की जगा, जब हम smile नहीं कर रहे होते हैं, तो कोई भी नहीं पता कर सकता कि हमारी smile किस secret जगा पर छुपी हुई है, but far more wonderful it is, to see what smiles can do, अब second stanza में, यहाँ पर poet बोल रहे हैं, लेकिन smile, funny तो चीज है, यह तो हमें पता चल गया, लेकिन इसके साथ साथ, जो smile है, वो उससे भी ज़्यादा एक strange चीज है, wonderful मतलब बहुत ही amazing, बहुत ही अच्छी चीज है, बहुत ही ज़्यादा special चीज है, कैसे, to see what smile can do, यह देखने के लिए कि smile क्या कर सकती, अब हम इसमें यह देखते हैं, कि एक मुस्कान से हम क्या कर सकते हैं, you smile at one, he smiles at two, इसमें क्या बोला है, poet ने, poet बोल रहे हैं, कि जब आप किसी की तरफ smile करते हो, किसी को देखकर, किसी को भी देखकर, आप smile कर रहे हो, मुस्क लेकिन smile को देखकर सामने वाला अपने आप ही smile करता है, तो इसका मतलब हमने smile करी, सामने वाले ने भी हमने उसे देखके smile करी, तो कितनी smile हो गई, two हो गई, तो इस तरह से हमने क्या फैलाया, smiles फैलाई, तो and so one smile makes two, इस तरह से एक smile की जगह पर दो smile हो गई, और इस तरह से हम एक दूसरे के साथ happiness फैलाते हैं, तो बच्चों आपने देखा कि कितनी amazing चीज है, जब हम एक smile किसी की तरफ पास करते हैं, तो सामने वाला automatically हमें भी smile पास करते हैं, तो यहाँ पर इस poem में, सुरू से हम एक बार revise करते हैं, कि poet में क्या बोला है, कि smile एक funny चीज है, बहुत ही कमाल की चीज है, कि जब हम हसते हैं, तो हमारा चेहरा उपर की तरफ उट जाता है, हमारे cheeks, और यह जब smile नहीं करते हैं, तो कोई भी नहीं पता चला सकता, कि smile अपने किस secret जगह पर जाकर छुप जाती है, और दूसरा, smile जो होती है, वो बहुत ज़्यादा amazing चीज है, बहुत ही ज़्यादा strange चीज है, क्यों, कि आप देखते हैं कि किस तरह से smile सारे में खुशी फैला सकती है, happiness फैला सकती है, जब हम किसी की तरफ smile करते हैं, हमने एक smile पास करी, सामने वाला हमें उसके answer में एक और smile पास करता है, तो automatically यह सब अपने आपी हो जाता है, तो इस तरह से हमारे दो smile हो गए, इस तरह से हम सारे में एक खुशी फैला सकते हैं, happiness फैला सकते हैं, यही इस poem में बताया गया है कि smile कितनी precious चीज है, हम सब को हमेशा अपने चहरे पर एक smile रखनी चाहिए, तो बच जैसे कि आपने poem में पढ़ा, कि smile एक funny चीज है, its secret hiding place, third में you smiles at one, अगर आप एक बार smile करते हैं, and so one smile makes two, तो एक smile के कितनी smile हो जाती है, two, तो इस तरह से बच्चों आपने देखा, कि एक प्यारी सी poem जिसमें हमें smile की beauty के बारे में बताया है, कि smile कितनी सुन्दर चीज है, किसी के देख के मुस्कराना, कितना प्यारा लगता है, उसका mood तो automatically ठीक हो जाता है, जब हम किसी की तरफ smile करते हैं, तो ये था बच्चों इस poem में, I hope आपको पसंद आई होगी, thank you.